And it's a request, Baptiji, Sangha Krishna, we are coming here and we have a short prayer for Divas is to raise public awareness and recognition of the priceless value of unconditional, universal, and all-inclusive great compassion, not only for human beings, but also for the whole existence going beyond all kinds of boundaries of nationalities, religions, races, and save the world and the humanity to combat further chaos. We shall now watch the screening of a short documentary on Mahakaruna Foundation.
his time and energies in meditating and living a life of seclusion, like a typical monk. But the desire to spread the teachings of Lord Buddha led him to establish the Mahabodhi International Meditation Center, which has been undertaking spiritual, humanitarian, social, cultural, and environmental projects for the last oasis, home to monks and nuns, elderly, destitute, differently abled, and numerous lovers of peace and seekers of truth. The campus of Mahabodhi is symbolic of compassion. Those who visit Mahabodhi take back with them the message of kindness, forgiveness, love and peace, thus realizing Bhikkhu Sanghasena's vision of spreading Buddha's teachings of universal compassion and loving kindness. Even after doing so much for society, Bhikkhu Sanghasena's heart, mind and soul was still restless, thinking of the growing violence and hatred in our world today. This led him to set up the Mahakaruna Foundation. We human beings can experience divine life here, but look what how we are behaving. Human beings themselves become like a ghost or jiggles. So much. The aim of the organization is to spread the message कि आज के समय का सबसे बड़ा संकट क्या है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी कहते हैं कि सबसे बड़ा संकट है कि आज लोगों के भीतर करुणा का स्रोत सूखता जा रहा है। यह महाकरुणा दिवस का आयोजन जन जन के भीतर में करुणा का भाव जागृत हो। जस्ट remembering, just talking, just reading about Mahakaruna meditation yoga is not enough unless and until we put it into practice. It is time for us, what we have heard, what we have read, what we know, to put into action. That is important. That's why we call it Mahakaruna Divas, compassion in action. Several years back, His Holiness the 14th Dalai Lama visited Baba Antri's center for serving the leprosy patients. And His Holiness uttered a word, "I am just preaching Karuna and you are practicing Karuna." So I thought this is applicable with Sanghasena as well. We are preaching Karuna and he is exactly practicing Karuna, to looking after the old people, children, patients and needies and all this. The journey so far has been daunting, yet fulfilling. And Bhikkhu Sanghasena is determined to continue this journey of spreading the message of Mahakaruna in action, far and wide, till each human being is sensitized to Mahakaruna, irrespective of their beliefs, social and economic stature, nationality, race, religion, and gender. Respected and distinguished dignitaries, eminent guests and participants, it's my pleasure, honor and privilege to extend warm welcome to all of you on behalf of Venerable Bhikkhu Sanghasena ji, the family of Mahabodhi International Meditation Center, Param Pooja Ugra Vihari Tapomurti Muni Shri Kamal Kumar ji and the family of Adhyatma Sadhana Kendra in today's celebration of Mahakaruna Divas 2024.
which is being organized jointly by Mahabodhi International Meditation Center and Adhyatma Sadhana Kendra. As far as MIMC is concerned, the organization motto is Meditation and Compassion in Action. And this MIMC is a NGO which was established in 1986 by Bhikkhu Sanghasena on a 250-acre stretch of barren land. It is a desert land actually. And during the last 37 years, this barren land has been transferred into a heavenly-like oasis. Today, Mahabodhi International Meditation Center has grown into one of the biggest NGO in Ladakh region and is well known in India and abroad. Its meditation, yoga, spiritual teaching, education, health care of elderly and differently abled persons, humanitarian activities at MIMC attract large number of peace loving from around the world. एक मुश्किल दौर से गुजर रहा था तो शायद ईश्वर खुद भिक्खु संघसेना जी के रूप में मुझे सौभाग्य हुआ उनसे मिलने का दिल्ली में और पता नहीं क्या हुआ कि उन्होंने कहा कि कल सुबह हमारे साथ लद्दाख चलिए. इट वॉज मोस्ट अमेजिंग मोस्ट सरप्राइजिंग फॉर मी. मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि इस तरह से मुझे लद्दाख जाना पड़ेगा. बट मैं लद्दाख गया और लद्दाख जाने के बाद जो मैंने देखा तो ये विश्वास करने योग्य नहीं है. मुझे बिल्कुल लगता था ये सपना हम लोग देख रहे हैं. एक आदमी एक व्यक्ति लद्दाख जैसे जगह जो कि आप सोच सकते हैं जहाँ का टेम्परेचर -30 -35 होता है, कोई चीज़ पैदा नहीं होती, वहाँ एक सिंगल हैंडेडली एक व्यक्ति ऐसा काम कैसे कर सकता है. वहाँ पर स्कूल है, 10+2 रेजिडेंशियल स्कूल है और ऐसे ऐसे बच्चे जिन्होंने कभी सपने में सोचा भी नहीं हुआ कि हम पढ़ेंगे और आज वो पढ़कर देश में नहीं विदेश में भी बहुत अच्छी पोजीशन पर हैं. हमारा सबसे बड़ा ओल्ड एज होम है, हॉस्पिटल है और बहुत सारी जो स्पिरिचुअल मेडिटेशन सोशल ह्यूमैनिटेरियन एक्टिविटीज़ हम लोग करते हैं. तो मैंने कहा कि ऐसा काम तो सिर्फ भिक्खु संघसेना ही कर सकते हैं, शायद मेरे ख्याल में दुनिया में कोई ऐसा काम नहीं कर सकता. और उस दिन मैंने निर्णय लिया कि मैं अपना सारा जीवन भिक्षु संघसेना जी के साथ ही गुजारूंगा और उसी समय से मेरी स्पिरिचुअल जर्नी शुरू हुई. और जो मेरी लाइफ, मेरा जो जीवन बहुत अस्त व्यस्त हो गया था एक समय में, जो है आज मैं बहुत अति व्यस्त हूँ. तो मुझे, मैं बहुत अपने दिल से उनको धन्यवाद देना चाहूँगा कि MIMC का जो महाकरुणा है, इट इज एट अ वेरी कोर वैल्यू ऑफ ऑल सोशल स्पिरिचुअल एंड ह्यूमैनिटेरियन एक्टिविटीज. And we celebrate Mahakaruna Divas, and I would also like to tell you that Mahakaruna Divas, or today's, that is 7th of January, is the birthday of Bhikkhu Sanghasena ji also. So Mahakaruna coincides with the birthday of our most respected Guru. And on this day, we recollect and strive to realize personally and collectively the inspired guiding principles of great compassion. We have celebrated this event in various parts of India and many countries overseas, like Europe, Southeast Asian countries also, and we have got tremendous response, and this response is growing exponentially year after year. We know that today world is passing through an environmental crisis. Everywhere pervades the atmosphere of fear, anger, despair, hatred, leading to profile, violence, war, and all those things that we know. Now, compassion is not a new word for the mankind. It is the core value of all religious and spiritual practices. जैसे मैंने कहा कि मैंने जैन धर्म के बारे में भी बहुत पढ़ा है और अब थोड़ा बुद्ध धर्म के बारे में भी जानता हूँ, और दोनों का जो कोर वैल्यू है वो करुणा और अहिंसा ही है, और ज़्यादातर प्रिंसिपल जो है बिल्कुल एक से ही है. और कंपैशन के बारे में थोड़ा सा हमें ये भी समझना पड़ेगा कि कंपैशन इज एन ऑल इंक्लूसिव टर्म. परंपराओं के प्रतिनिधिगण, हिज एक्सीलेंसीज, बंधुओं बहनों, अध्यात्म साधना केंद्र की ओर से इस परिसर में आपका स्वागत करते हुए मुझे बहुत प्रसन्नता हो रही है. आई वुड लाइक टू थैंक मिस्टर ईके जैन फॉर सच काइंड वर्ड्स. जैसा कि शुरू में परिचय में कहा गया, लगभग 60 वर्ष पूर्व स्थापित इस केंद्र की स्थापना
इस उद्देश्य को ध्यान में रखकर की गई थी कि शायद आप में से बहुत लोगों ने इस बात को उतने गौर से नहीं देखा हो कि जैन परंपरा के 24 तीर्थंकर हुए हैं और 24 के 24 तीर्थंकर की मूर्ति केवल आपको एक ही पोज में मिलेगी, वह है ध्यान अवस्था। वो चाहे खड़े हों और चाहे पद्मासन में बैठे हों, परंतु वे केवल ध्यान की अवस्था में ही आपको उपलब्ध होंगे। दूसरी किसी भी पोज के अंदर किसी भी जैन परंपरा के तीर्थंकर की मूर्ति आपको नहीं मिलेगी। दूसरा यह भी है कि जैन परंपरा के पहले तीर्थंकर भगवान ऋषभ से लेकर 24वें तीर्थंकर भगवान महावीर तक जितने भी केवल ज्ञानी हुए तीर्थंकर बने, उनका कैवल्य प्राप्त करने का साधन मात्र ध्यान ही रहा। यह अलग बात है कि आज से लगभग 50 वर्ष पूर्व तक यह ध्यान की परंपरा हमारे साधु परंपरा में लगभग सिमट कर रह गई थी और आचार्य महाप्रज्ञ जी ने उसे सरल बनाकर खोजकर पुनः सबके सामने प्रस्तुत किया और उस परंपरा का नाम दिया प्रेक्षा ध्यान। एक और बात आपके साथ में जोड़ना चाहूंगा, विपश्यना बौद्ध परंपरा की ध्यान परंपरा के नाम से जाना जाता है। विपश्यना उतना ही शब्द जैन परंपरा में भी है। चूंकि विपश्यना शब्द बौद्ध परंपरा में बहुत प्रचलित हो चुका था, तो इसलिए प्रेक्षा का मतलब भी है गहराई से देखना, वही अर्थ है जो विपश्यना का अर्थ है, तो इसलिए इस शब्द को प्रेक्षा ध्यान के स्वरूप में प्रस्तुत किया गया। हाँ, प्रक्रिया में अंतर है और प्रक्रिया में लगभग हर ध्यान की परंपरा में अंतर है। फिजिक्स में अंतर नहीं होता है, ऑस्ट्रेलिया की फिजिक्स हो या अफगानिस्तान की, उसके इंटरप्रिटेशन में, उसको समझने में, उसके उपयोग में अंतर हो सकता है, परंतु उसके मूल सिद्धांत में अंतर नहीं हो सकता। हर परंपरा अपने अपने तरीके से प्रस्तुत करती है। मैं समझता हूँ, जहाँ तक मैंने थोड़ा बहुत साहित्य का अध्ययन किया है, कि केवल बौद्ध परंपरा में ध्यान की 72,000 परंपराएं हैं, तो इस प्रकार से जैन परंपरा में भी अनेक हैं, लेकिन प्रेक्षा ध्यान उनमें से एक प्रमुख परंपरा है और यह केंद्र उसी परंपरा को आगे जन जन तक पहुँचाने के लिए स्थापित किया गया था। लगभग 30 वर्ष पहले जब यह अनुभव सामने आया कि केवल ध्यान से किस प्रकार से हार्ट के पेशेंट्स ठीक हो जाते हैं, हमारे पास वो लोग हैं जो 30 साल पहले ऑपरेशन करवाने आए थे, किसी कारण से ऑपरेशन नहीं हो पाया और फिर ऑपरेशन की जरूरत ही नहीं पड़ी, ऐसे इंटरनेशनल पेपर्स के अंदर हमारे पेपर्स पब्लिश हुए हैं। डायबिटीज, अस्थमा, ब्लड प्रेशर, स्लीप डिसऑर्डर्स, एंग्जाइटी, वी ऑल नो दीज आर ऑल लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स, इन सब का जब हम यहाँ प्रयोग करते हैं तो हम ये चमत्कारी परिवर्तन देखते हैं। हमारे पास तो कैंसर के ठीक होने तक के केसेस भी हैं, परंतु केंद्र की स्थापना का मूल उद्देश्य शारीरिक स्वास्थ्य प्राप्त करना नहीं है, मूल उद्देश्य तो अपनी अंतरात्मा को जागृत करना है। और उसके एक जीवित उदाहरण मुनि कमल कुमार जी, उग्र विहारी तपोमूर्ति, यह संबोधन उनको, यह भारत रत्न, यह पद्म विभूषण उनको आचार्य श्री महाश्रवण जी हमारे गुरु ने दिया है। आपको आश्चर्य हो सकता है, मुनिश्री को 2 दिन लगातार भोजन किए हुए, 2 दिन लगातार उपवास तो हो सकता है, लेकिन 2 दिन लगातार भोजन नहीं किया। और शायद आप जानते हैं कि जैन परंपरा में यदि मुनिश्री आज सूर्यास्त से पहले भोजन लेंगे और पानी लेंगे, भोजन का मतलब पानी भी शामिल है, तो फिर उसके बाद सूर्योदय के समय परसों के बाद ही लेंगे, उससे पहले नहीं ले सकते हैं। और ऐसे करते हुए मुनिश्री को 45 वर्ष से अधिक हो चुके हैं, और इसका मतलब यह नहीं है कि बीच में काम भी छोड़ देंगे। मैं बहुत चुनौतीपूर्ण शब्दों में इस पूरे के पूरे पंडाल को यह कह रहा हूं कि इनमें से कोई भी व्यक्ति, किरण बेदी जी पुलिस की अधिकारी रही हैं, टेनिस की प्लेयर रही हैं, कि आप में से कोई भी व्यक्ति मुनिश्री के बराबर उस स्पीड से चलकर दिखा दे और उतनी दूर चलकर दिखा दे एक दिन में, 30 किलोमीटर, 40 किलोमीटर, 50 किलोमीटर, 60 किलोमीटर, 65 किलोमीटर उपवास के साथ, तो वह साधना भी मुनिश्री के साथ में चलती है। आप सब लोगों का थोड़ी देर पहले परिचय हुआ, मुनिश्री बोलते नहीं हैं, क्योंकि जब प्रवचन देना होता है या दोपहर के 1-1.5 घंटे के समय जब उनकी विंडो खुली होती है तभी प्रवचन देते हैं। रात्रि को भोजन नहीं करते हैं, पानी नहीं पीते हैं, जैन परंपरा में अधिकतम लोग नहीं पीते, यह केवल करुणा का ही उदाहरण है। वह करुणा इसलिए कि जैन परंपरा में शिक्षा का दान सबसे बड़ा दान नहीं है, चिकित्सा का दान सबसे बड़ा दान नहीं है, भोजन का दान सबसे बड़ा दान नहीं है,
सबसे बड़ा दान है अभय का दान, कि मेरी तरफ से आप निश्चिंत है, मैं आपको आश्वस्त करता हूं कि अब मैं आपकी हिंसा नहीं करूंगा, मैं आपको नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। तो जिस क्षण मैंने जल का त्याग कर दिया, जिस क्षण मैंने भोजन का त्याग कर दिया, और अब से लेकर के परसों सुबह तक के लिए जैसे मुनिश्री ने त्याग कर दिया या जितनी देर के लिए कर दिया, उतनी देर के लिए भोजन से संबंधित ब्रह्मांड के जितने भी जीव हैं उनको मैंने अभय दान दे दिया कि मेरी तरफ से आप निश्चिंत है। या इस अवधारणा के ऊपर आधारित है कि ब्रह्मांड के अंदर जितने भी असंख्य जीव हैं वे इस वनस्पति के रूप में हो सकते हैं, वे जल के भीतर नहीं जल के रूप में, वे अग्नि के भीतर नहीं अग्नि के रूप में, वायु के भीतर नहीं वायु के रूप में, पृथ्वी के भीतर नहीं पृथ्वी के रूप में, ब्रह्मांड में जितने भी असंख्य जीव हैं उन सब की आत्माएं मेरे और आपकी तरह समान है, और उनमें से किसी को भी हिंसा करने का, किसी को भी कष्ट देने का हमें अधिकार नहीं है। तो रात्रि को जब हम भोजन करते हैं तो हम जानते हैं उसमें बैक्टीरिया अधिक पैदा हो जाता है, तो इसका मतलब यह हुआ कि अधिक हिंसा होगी और हिंसा का मुझे त्याग करना है। हाउ डू आई मिनिमाइज इट? यह उस परंपरा के कारण है कि रात्रि भोजन नहीं किया जाता, इसलिए नहीं कि मेरा पेट का स्वास्थ्य ठीक रहेगा, दैट कुड बी अ बाई प्रोडक्ट। तो जैन परंपरा में जो करुणा की परिभाषा है, मैं अधिकृत नहीं हूं, आप जीवित प्रमाण है और आपका उद्बोधन भी थोड़ी देर बाद हम सुनेंगे। मैं अध्यात्म साधना केंद्र की ओर से आप सभी का पुनः पुनः हृदय की गहराइयों से स्वागत करता हूं। साधना के प्रखर सूर्य, संयम के शशिधर, करुणा के सागर, आचार्य श्री महाश्रवण जी के पावन चरणों में भावभीनी वंदना। उग्र बिहारी तपोमूर्ति मुनि श्री कमल कुमार जी स्वामी के चरणों में शत शत नमन। काफी कुछ बातें आपको केसी जैन साहब ने बताई, लेकिन मैं मुनिश्री के परिचय में कुछ बातें और आपको बताना चाहूंगी। मुनिश्री हमारे राजस्थान के एक छोटे कस्बे गंगा शहर से आते हैं, और केसर देवी और रतनलाल जी बैद उनके माता पिता का नाम है। उन्होंने 52 वर्ष पहले 52 years ago he initiated himself into दीक्षा, और तेरापन धर्म संघ के जो नवम आचार्य, एक बहुत ही दूरदर्शी आचार्य हुए, आचार्य श्री तुलसी, आप सबने उनका नाम सुना होगा, उनके कर कमलों से मुनिश्री की दीक्षा हुई। और मात्र 7 वर्ष की दीक्षा के बाद ही उन्होंने इस तप का शुभारंभ कर दिया, जिसकी बात अभी केसी जैन साहब आपको बता रहे थे। इस तप में इंसान 12 घंटे के भीतर में, और इसमें भी सिर्फ 2 ही बार भोजन करते हैं, और उसके बाद में 36 घंटे वो कुछ भी खाते नहीं हैं। उसके अलावा दिन में 10 से 12 घंटे के लगभग मुनिश्री मौन की साधना करते हैं। और इन सब को देखते हुए हमारे आचार्य श्री ने उनको तपोमूर्ति का संबोधन दिया। आप सब जानते होंगे, फिर भी मैं बता दूं, एक जैन मुनि कभी व्हीकल का प्रयोग नहीं करते, वो पद यात्रा ही करते हैं। और मुनिश्री जैसे कि एक सिनोनिम हो गए हो लंबे लंबे विहार करने के, और एक दिन में उन्होंने अधिक से अधिक 65 किलोमीटर की यात्रा भी करी है। इसीलिए हमारे आचार्य श्री ने पुनः उन्हें एक और संबोधन से नवाजा और उन्हें उग्र बिहारी की उपाधि दी। मुनिश्री का नाम कमल कुमार है। कमल भक्ति सौंदर्य समर्पण का प्रतीक होता है। कमल को देखते ही हम सबका मन हर्षित प्रफुल्लित हो जाता है, और हम सब जानते हैं कि कमल की एक और विशेषता होती है, जितना भी कीचड़ में रहे पर कभी कीचड़ में संलग्न नहीं होता, यहाँ तक कीचड़ की एक बूंद भी अपने पर नहीं आने देता। ठीक इसी प्रकार हमारे कमल कुमार जी स्वामी हैं, उनका जीवन देखूं तो जैसे कमल को भगवान के चरणों में चढ़ाया जाता है, उन्होंने अपने पूरे जीवन को भगवान महावीर की वाणी के प्रति समर्पित कर दिया है। कमल की निष्ठा सूर्य के प्रति अगाध होती है, जैसे ही सूर्य निकलता है कमल खिलता है। ठीक उसी प्रकार
हमारे कमल कुमार जी स्वामी अपने गुरु की दृष्टि में ही अपनी रश्मियों को बिखेर रहे हैं और अपनी साधना को एक गुरु की दृष्टि में ही चलायमान रख रहे हैं। आपने इस संसार रूपी कीचड़ को तो बचपन में ही छोड़ दिया, कई 52 वर्ष पूर्व ही त्याग दिया, लेकिन आप उसके बाद भी निरंतर उत्तरोत्तर विकास कर रहे हैं। कभी साधना की गहराई में बैठ रहे हैं तो कभी आपके वक्तृत्व और व्यक्तित्व को आप निखार रहे हैं, और ये जो बातें मैं कह रही हूँ आप आने वाले समय में उनको सुनेंगे और शायद मुझे सही ही पाएंगे। समर्पण की बात कहूं तो आप अपने गुरु के दिल के शिखरों को छू रहे हैं। सौंदर्य की बात करें, कमल सुंदर होता है, हर किसी के मन को लुभाता है, तो आपका तेजोमय ललाट आपके बाहरी ही नहीं भीतरी सौंदर्य की भी कथा कह रहा है। तो इसी के साथ हम सब कमल कुमार जी स्वामी को आज सुन करके हर्षित प्रफुल्लित अनुभव करेंगे, ऐसी कामना करती हूँ। कमल कमल है मन हर्षाए, कमल कलम है रचनाएं करता ही जाए। कमल मुनि एक बहुत ही सुंदर साहित्यकार हैं, उन्होंने बहुत सारी रचनाएं लिखी हैं और धर्म संघ को समर्पित करी हैं। कमल कटार भी है, हमें सही राह पर चलने वाली राह बिल्कुल सटीक सही राह खींच कर दिखाते हैं कि इस पर चलो, ये करना है, ये सही है, ये गलत है। तो जन जन में जागृति लाने का बहुत सुंदर काम कर रहे हैं। इसी के साथ सभी के प्रति ओम अरहम। सत्वेषु मैत्री गुणिषु प्रमोदम् क्लिष्टेषु जीवेषु कृपा परत्वं मध्यस्थ भावं विपरीत वृत्तौ सदा ममात्मा विदधातु देव, सदा ममात्मा विदधातु देव। सम्मानित मंच, उपस्थित भाई बहनों, आज प्रथम बार ये एक ऐसा समागम हुआ है, ये भी मुझे लगता है केसी जैन के प्रयास से हुआ है। हमारे ये बौद्ध, इनका नाम मैं शायद पूरा नहीं जानता हूं, बौद्ध सेनानी कहते क्या कहते हैं, संघ सेनानी। वास्तव में मैंने देखा इनके अंतर में एक भावना है कि बरसों से प्रयास है कि जैन और बौद्ध का एक साथ कार्यक्रम हो, तो बरसों का सपना आज फला है। और ये भिक्षु ऑडिटोरियम इनको सेट मिला है, क्योंकि बौद्ध भिक्षु कहलाते हैं, जैन भी भिक्षु। मैं पद यात्रा करते करते जब काठमांडू पहुंचा, खस्सी बाजार में भिक्षु कुटीर लिखा तो मैं पहुंच गया। आगे मैंने देखा वहां तो बौद्ध भिक्षु है, तो मैं निकल बोला मुनि जी कैसे आए, मगर ऐसे आए। मैंने सोचा भिक्षु लिखा है तो भिक्षु स्वामी के नाम से होगा, मुझे क्या पता कि बौद्ध धर्म में सब संतों को भिक्षु ही बोलते हैं। तो भिक्षु कुटीर लिखा हुआ था खस्सी बाजार काठमांडू में। गुरुदेव की कृपा से देश विदेश भ्रमण का मौका मिला, और आप जानते हैं हम लोग जैन संत पैदल चलते हैं, वो भी किसके कारण, हिंसा ने। आप टू व्हीलर में चलो, थ्री व्हीलर में चलो, फोर व्हीलर में चलो, नीचे कीड़ी कीड़े, और कभी कभी तो पूछो मना, ओहो मनुष्य भी आ जाते हैं और पशु पक्षी तो आती रहती है। इसलिए जैन संत पैदल चलते हैं, हमने पैदल विहार किया। एक बार नहीं, दो बार नेपाल जाई आए, भूटान, लंबा चौड़ा हिंदुस्तान, कलकत्ता, बंबई, और वापस कल रवाना हो रहे हैं बंबई के लिए। ये तो सहज रूप में कार्यक्रम बन गया, और पैदल ही चलना है, और वो भी दिन में चलना है, रात को नहीं चलना है, दिन में। जब दिखे मुझे बहुत खुशी है कि भगवान बुद्ध ने करुणा का एक स्रोत बहाया और भगवान महावीर ने अहिंसा का स्रोत, दोनों समकालीन पर दोनों स्वयं में रहे लीन, इस
इसलिए आज सुंदर खिल रही है सीन, वो अपने आप में ही तल्लीन है। अभी आपने सुना किस जन किसी जन साहब से, उन्होंने स्कूल कॉलेज और यूनिवर्सिटी से नहीं ध्यान से ज्ञान प्राप्त किया था, ध्यान के माध्यम से आत्मा का ज्ञान प्राप्त किया था। आत्मज्ञान से बढ़कर कोई ज्ञान है नहीं। मुझे लगता है आज तो केवल डिग्रियां हैं, ज्ञान नहीं है। इसलिए घर घर में समस्या है, परिवार परिवार में समस्या है। ज्ञान हो तो समाधान हो जाए। आज ये पढ़ाई का लक्ष्य ही बदल गया। पढ़ाई का लक्ष्य केवल डिग्री, डिग्री किस लिए, कब बढ़िया नौकरी मिल जाए और शादी करूं तो बढ़िया छोकरी मिल जाए। लक्ष्य खत्म हो गया। लक्ष्य होना चाहिए पढ़ाई का कि मैं ज्ञान बनूं, ज्ञान ज्ञानी बनूं। जब जीवन होगा ज्ञान तो जीवन होगा आली शान, चेहरे पर रहेगी मुस्कान, सफल हो जाएंगे प्लान, सुन रहे ना खोल के कान, श्रीमती होते श्रीमान, हमारे खुले शब्दों में आह्वान, अपने से अपना कल्याण और अपने से अपना नुकसान। हमारा नुकसान भी अपने द्वारा होगा और हमारा कल्याण भी। यही हाथ है, इस हाथ से गिरे को उठाओगे आप समझदार कहलाओगे। यही हाथ है और मिलने वाले को धक्का लगाओगे, गुद्दू कहलाओगे, मार खाओगे, आंसू बहाओगे, फिर पछताओगे। हम समय शक्ति अर्थ चिंतन सबका उपयोग करें, दुरुपयोग न करें। आज दुरुपयोग ज्यादा हो रहा है। इतना सा क्यों, एक सामने पानी पड़ा है, पिएंगे इतना राधा गिराएंगे, बुरा मत मानना। ये क्या है, ये समस्या है। जितनी आवश्यकता है उतना पानी गिलास में ले सकते हैं, लोटे में ले सकते हैं, पर शीशी वाला आधा पूर्ण पिएगा गिरा दिया। मैं इस चीज को महत्व देता हूं। अभी हमारे केसी जैन साहब ने क्या कहा, पानी में जीव नहीं है, पानी खुद जीव है। आज कहने में कहते हैं कि जल है तो कल है। मैंने कहा महावीर की वाणी में सदा हल है, समस्या आई नहीं। उन्होंने कहा उसका उपयोग करो, दुरुपयोग मत करो। मैंने कई मस्जिदों में प्रोग्राम किए, बहुत बड़ी मस्जिदों में, तो मैंने कहा हाथ ऐसे क्यों धोते हैं, तो बोला थोड़े से पानी में काम हो जाए। मैंने कहा बात तो यही है, महावीर ने कहा अहिंसा संयमो तव, अहिंसा संयमो तव, जहां अहिंसा है संयम है तप है भाइयों, वहां साधना बोलती है। आज तो हिंसा हो रही है, हिंसा। इसलिए भाइयों ये आत्मा रो रही है। इस धरती पर जीने का तो सबको ही अधिकार है, इस धरती पर जीने का तो सबको ही अधिकार है। अगर किसी को मारा जाए सचमुच अत्याचार, इस धरती पर सबको जीने का अधिकार है, सब जीव जीना चाहते हैं, परंतु भाइयों ये भी सोचो, ये भी जीना चाहते हैं। ये फूल अगर पौधे पर होते हैं तो खिलते रहते हैं और तोड़ने के बाद धीरे धीरे हिलते रहते हैं। मैं तो ये चाहता हूं कि हमारे भाई बहनों में आज के दिन इस प्रकार की करुणा हो कि मैं भी जीना चाहता हूं तो वो भी जीना चाहता है। आज के लोग अपना सुख चाहते हैं, औरों का दुख भले हो, अरे ये मत करो। ये भी देखो, ये भी जीना चाहता है, इसको भी जीने का अधिकार है। हम सब मिलकर चलेंगे तब हमारा परिवार है, सब मिलकर चलेंगे। महावीर ने इसलिए कहा मिट्टी में सब भूयेसु, सब प्राणियों के साथ मैत्री हो। मुझे गौरव होता है, मुझे खुशी होती है कि महावीर और बुद्ध दोनों समकालीन, दोनों समकालीन थे और दोनों ने भाइयों इस प्रकार से साधना का एक स्रोत बहाया कि बुद्ध ने करुणा का स्रोत बहाया कि लोगों में करुणा हो। अगर करुणा का भाव जग जाएगा तो गुस्सा 9-2-11 हो जाएगा। पर आज करुणा की जगह क्रूरता बढ़ रही है। जब आदमी होता है ना क्रूर तो मिलने वाला हो जाता उसे दूर, ध्यान रखना, नहीं तो शांति रहते भरपूर। मैं कई बार सोचता हूं आज के लोग वो करुणाशील बन जाए तो शायद कई प्रकार की समस्या का समाधान हो जाए। जो व्यक्ति करुणाशील होता है उसकी वाणी में कैसा रस होता है, कैसा रस होता है, मृदु रस होता है। और वह क्रूर होता है
आप देखो उसकी आकृति बदल जाती है, जब व्यक्ति क्रूर बनता है चेहरे का रंग बदल जाता है, आंखों का कलर बदल जाता है, आंखें कैसी हो जाती है लाल, मुंह से निकलती है गाल, हमला होता है तत्काल, देखने वाला कहता है दोनों को थाने में डाल, दोनों की पुलिस खोल देती है खाल। मैं कई बार सोचता हूं हमें करुणाशील बनना है ताकि हमारे स्नेह बरसे। आप देखो करुणा और अहिंसा के द्वारा बिना मेकअप किए चेहरे पर ताजगी आ जाएगी। हम लोग जैन संत हैं, हम लोग क्रीम पाउडर तेल लगाते नहीं है, पर लगाने वालों को कहता हूं मैं कि ज्यादा क्रीम पाउडर तेल लगाओगे तेल ये दिन भर डस्ट उठती है ये सारी चिपक जाएगी, ध्यान रखना, और फिर दिन भर साबुन तेल रगड़ते। हम लोग तो साबुन लगाते ही नहीं है चेहरे पर, बिल्कुल सर्फ लगाते नहीं है, बस थोड़ा सा पानी से धो ले, क्यों कि क्रीम पाउडर लगाती नहीं है। अब पहले आप क्रीम पाउडर तेल लगाते हो तेल, फिर जमता है मेल। मैं चाहता हूं आप लोग वो करुणा का स्रोत बहाएं, वो अहिंसा का स्रोत बहाएं, जिससे आपके दिल दिमाग में शांति का वातावरण हो। जिसके दिल दिमाग में शांति होती है उसकी वाणी में क्या होता है मिठास, दुनिया आ जाती है उसके पास, सब बन जाते हैं उसके खास, बन जाते चरणों के दास, बहुचे सास, करके देख लेना प्रयास, घर में उल्लास ही उल्लास, नहीं तो घर का सत्या। मैं चाहता हूं आप लोग इस प्रकार से भाव बनाओ, केवल हम तन की शुद्धि कर रहे हैं, मैं नहीं कहता हूं तन को मैला रखो, पर तन से भी ज्यादा भाइयों मन को अच्छा रखो, मन चंगा तो कठोती में, नहीं तो गंगा पे जाके लोग करते हैं दंगा, दुनिया कहती है को रह गया लफंगा, कपड़े पहने फिर उसको कहते हैं नंगा। मैं चाहता हूं आप मन को अच्छा बनाए, आपका मन अच्छा होगा मुझे विश्वास है आपका तन भी अच्छा होगा। अब मन खराब हो गया ऐसे बैठ जाओगे ना तन और खराब हो गया। मैंने दो पंक्तियों में लिख दिया, कांटों में रहकर भी फूल सुखी है, कांटों में रहकर भी फूल सुखी है, और बंगले में रहकर भी इंसान है। चाहता हूं हर व्यक्ति अपने जीवन को साधनामय बनाए, संयममय बनाए, शांतिमय बनाए, अहिंसामय बनाए, इस मनुष्य जन्म का कुछ लाभ उठाए, ऐसे आए जैसे न जाए कुछ करके दिखाए। मुझे बहुत गौरव होता है आज इस कार्यक्रम में कितने संप्रदायों से लोग पूछे, धर्म भी नहीं कहूंगा, धर्म तो सब एक ही है, संप्रदाय अलग अलग हो सकते हैं, धर्म सब का एक है। कौन धर्म हिंसा सिखाता है, कौन धर्म झूठ बोलना सिखाता है, कौन धर्म चोरी करना सिखाता है, कोई सिखाता हो तो मेरे को बाद में बता देना, अभी नहीं तो बाद में नोट करा के महाराज वो धर्म चोरी करना सिखाता है, वो धर्म झूठ बोलना सिखाता, सब कहते हैं सत्य के, तो संप्रदाय अलग अलग है, धर्म सुपर भाइयों मकान अलग अलग है, आसमान एक ही है, वो दो नहीं। हमारी चित्त वृत्ति ऐसी बने, हमारा चित्त शांत हो, सहज हो, सरल हो, निर्मल हो, ताकि हम अपने लक्ष्य की ओर आगे से आगे गतिमान बनते जाएं। मुझे विश्वास है कि जैन धर्म में तो ये लिखा है आत्मा से क्या बनना है परमात्मा, पर बौद्ध में भी यही कहा है, दूसरा नहीं कहा है, उन्होंने भी श्रवण संस्कृति को महत्व दिया है, श्रवण की संस्कृति, श्रम करो सब कुछ प्राप्त करो। मैं जानता हूं और मैं कहता हूं कि यहां पर आज जो एक सुंदर माहौल बना है वो सुंदर माहौल, और हमारे केसी जैन साहब ने तो आज उदारता से कह दिया, हर समय तैयार है, इनको ऐसे कैसे कह दिया, क्या इनके बनाया हुआ है? पर मुझे लगता है इनके मन को ये भा गया कि इस प्रकार से अगर हम मिल बैठ करके प्रेम से शांति की, सौहार्द की, साधना की, समन्वय की बात करें तो ये मकान है किसके लिए, यही छोड़ जाएंगे, ध्यान रखना कोई लेके जाने वाला नहीं। मैं चाहता हूं इस प्रकार के आयोजनों से धर्म की गरिमा बढ़ती है, संप्रदाय की नहीं, धर्म की गरिमा। मैं चाहता हूं आज जो कार्यक्रम हो रहा है इससे धर्म की गरिमा बढ़ रही है, और वास्तव में संप्रदाय की जय आज तक नहीं सुनी है, क्या बोलते हैं, धर्म की जय हो संप्रदाय।
अहंकार की नहीं, तो मैं आज भगवान बुद्ध और भगवान महावीर भाइयों बुद्ध की लुम्बिनी भी जाके आया हूँ, भैरवा जाके आया हूँ, वहां आश्रमों में जाके आया हूँ। मैं तो सब जगह भ्रमण करता रहता हूँ और जो अच्छी चीज मिलती रहती है उसको अपने दिल में ग्रहण करता रहता हूँ, क्योंकि मेरे गुरु ने, मेरे गुरु पूज्य गुरुदेव तुलसी, उन्होंने मुझे सिखाया साधु बनते कमल। देखो हम जैन हैं, पर ध्यान रखना जैन से पहले मैन है, मैन है। बहुत खुश हुआ मैं इस मैन तत्व को लेकर चला, कहीं पर भी समस्या नहीं हुई। कहीं पर भी जाते हैं हम इंसानियत की बात करते हैं, अब ये नहीं कहते आप जैन बनो, हम कहते हैं आप गुड मैन बनो, अच्छा व्यक्ति, अच्छे परिवार, अच्छे समाज, अच्छे देश और अच्छे राष्ट्र का, अच्छे विश्व का निर्माण कर सकता है। जो व्यक्ति स्वयं अच्छा नहीं बना वो दूसरों को अच्छा नहीं बना सकता। महावीर ने बार बार कहा बुद्धानंग बोयानंग बुद्धानंग मोयानंग, खुद ज्ञानी बनो औरों को ज्ञानी बनाओ, खुद जागो औरों को जगो। मैं चाहता हूं लोगों में इस प्रकार की भावना का जागरण हो और हम अपने जीवन में हर पल इतनी सजगता रखें कि मेरे से कोई भला न हो तो किसी का बुरा, मेरे से किसी का कल्याण नहीं हो तो नुकसान, मेरे से किसी का सत्कार नहीं हो तो किसी का बहिष्कार। अगर ऐसी रहेगी भावना तो आपका जीवन रहेगा सुहावना, सबको लगेगा मन भावना, नहीं तो लगेगा डरावना। मैं चाहता हूं आप इस प्रकार की जीवन शैली को बनाएं और आज के इस महाकरुणा दिवस, करुणा नहीं महाकरुणा, इसको सफल बनाने का प्रयास ये कि हम जितने बैठे हैं उनके दिल में तो करुणा की भाव हो, उनके दिल में अहिंसा की भाव हो। मैत्री जैन धर्म में जो 16 भावना है उसमें कारुण्य भावना है, मैत्री प्रमोद कारुण्य मध्यस्थ। मुझे गर्व होता है, मुझे खुशी होती है कि महावीर और बुद्ध का उपदेश तो समान ही है और दोनों ही एक वास्तव में इंसान रूप में एक भगवान है। मैं उनको भगवान तुल्य मानता हूं कि आप लोग भी उनके उस उपदेशों के द्वारा, उस प्रवचनों के द्वारा आपके जीवन को भी अपना अच्छा बनाने का प्रयास करेंगे तो मुझे विश्वास है कदम कदम पर विकास करेंगे, सदा शांति का एहसास करेंगे, नित्य कीमती जीवन का सत्यानाश करेंगे। ये कीमती जीवन है, देवताओं को भी दुर्लभ है, देवता भी तरसते हैं। वो दिन धन्य हो जिस दिन क्या मिले, मनुष्य जन्म, मनुष्य जन्म, ताकि मैं अपने जीवन में सफलता को प्राप्त कर सकूं। मैं आशा करता हूं कि आज जो ये समागम हुआ है यह एक अपने आप में प्रेरणा है, सबके लिए प्रेरणा है। कितनी शांति है बुद्ध के इस वास्तव में जीवन से, शांति महावीर के जीवन से, शांति महापुरुषों ने एक ही दर्शन दिया शांति। भगवान महावीर ने कहा जय बुद्धा अयुकंता, जय बुद्धा अनागया, संति तेसिं पंथानं भूयानं जगीजहा। जितने भी बुद्ध और तीर्थंकर हुए हैं और जितने होंगे उनका आधार क्या है, शांति। चित्त में शांति होना तो भोजन भी अच्छा लगता है, भजन भी अच्छा। चित्त में शांति नहीं हो तो न तो भाइयों भोजन अच्छा लगता है न भजन अच्छा लगता है। दुनिया में सबसे बड़ी चीज क्या है, शांति। इसको सारी दुनिया मानती पर ये कैसे हो ये नहीं जानती कि अपनी अपनी बातें तानती, इसलिए घर घर हो गई आज अशांति। हम लोग कहते हैं तानना बंद करो और मानना प्रारंभ करो। बाप की बेटा मान ले, सासू की बहू मान ले और भाई की भाई मान ले तो कभी घर में झगड़ा होगा क्या? कभी नहीं होगा। उस घर में प्यार होगा, हर सपना साकार होगा, नहीं तो जिंदगी में जीवन बेकार होगा और धरती पर भार होगा। मैं चाहता हूं आपका जीवन आपके लिए, आपके परिवार के लिए, समाज के लिए, देश के लिए, विश्व के लिए एक प्रेरणा बने। भाइयों वो तो अपना जीवन बना गए बुद्ध और महावीर, हमको तो बनाना है, अपना जीवन बनाना है। मैं आशा करता हूं कि जितने भी आज श्रद्धालु उपस्थित हुए हैं, मेरा आज यहाँ का दिल्ली का ये इस प्रवास का अंतिम दिन है। इस ऑडिटोरियम में मैंने कई कार्यक्रम किए, पूज्य गुरुदेव आचार्य श्री महाश्रवण जी की कृपा से
पर ऐसा कार्यक्रम तो केसी जैन आज ही हुआ जिसमें इतने मतावलंबी इतने सांप्रदायिक मुझे देखने को मिले। मैं आशा करता हूं कि इस प्रकार से यह कार्यक्रम होने से हमारी आपसी नजदीकियां बढ़ेगी, जो एक दूसरे में जो थोड़ी सी दूरियां है वो दूर हो जाएगी। जब हम पास बैठेंगे, बोलेंगे, सुनेंगे, समझेंगे, तो मुझे विश्वास है कि उसको कुछ चुनेंगे भी। सुनेंगे नहीं तो चुनेंगे क्या? पहले सुनेंगे, फिर अच्छी चीज को चुनेंगे, फिर अपने जीवन में बुनेंगे। हाँ, ये चीज बहुत बढ़िया है। तो मैं चाहता हूँ आज केवल मैं इतना सा आपको संदेश देना चाहता हूँ कि आप अपने जीवन को करुणामय बनाएं, ताकि ये अपने आप विकार दूर हो जाए, ये क्रोध, मान, माया, लोभ ये दूर हो जाए। ये जो आज घर घर में गुस्सा बढ़ गया है, घर घर में गुस्सा बढ़ गया है, क्या इतने लोग बैठे हैं कोई मुझे गौरव के साथ बता सकते हैं कि महाराज मेरे घर में कोई गुस्सा नहीं करता है? है क्या कोई? मैं कोई घर का एक एक व्यक्ति को गुस्सा, पर आज तो अगर वो भाइयों करुणा दिवस मनाया तो करुणा में बन जाओ, गुस्सा अपने आप दूर हो जाएगा। करना नहीं पड़ेगा, करना नहीं पड़ेगा। आपका जीवन अहिंसामय बन जाएगा, आपको भाइयों उग्रता आएगी नहीं, चाह करके भी गाल नहीं निकलेगी, मुंह से गाल निकल नहीं सकती। तो मैं चाहता हूं आप अपने जीवन को इतना स्वस्थ, मस्त, विश्वस्त, प्रशस्त बनाएं, ताकि अस्त व्यस्त से स्वस्थ बन जाए। स्वस्थे चित्ते बुद्धया प्रस्फुर्यंत, आचार्य महाप्रज्ञ जी ने एक सूत्र दिया था, स्वस्थ चित्त में बुद्धि का स्मरण होता है। निर्मल पानी में नीचे क्या है, नजर आ जाता है। पानी निर्मल होता है तो नजर आ जाता है इसमें राख है, इसमें चूना, नहीं तो दिमाग रहता है सूना, चाहे बंबई जाओ चाहे पूना। और वही पानी गुदला होता है, नीचे पता नहीं पड़ता लोटा है सोटा है। उसी प्रकार आप ध्यान के माध्यम से अपने विचारों को निर्मल बनाइए, पवित्र बनाइए और आगे बढ़ते जाइए, और शीशे की तरह आपका जीवन आपको दिखने लग जाएगा। जैसे आज के लोग दर्पण में दिन भर देखते हैं, ऐसे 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 ऐसे, हाँ, नहीं तो बाहर निकले कैसे, फिर कह देते मेरे जैसे, क्यों खराब करते हो समय और पैसे? बढ़िया रखो अपने अरमान, मिलने वाले करेंगे आपका सम्मान, पूछेंगे आज कहाँ से आए श्रीमान, ले जाएंगे अपने दुकान या मकान, खिलाएंगे मधुर मधुर पकवान, नहीं तो घर वाले पकड़ के निकालेंगे कान, कतन खत्म कर दी मेरी शान, फिर रोते रोते निकलेंगे प्राण, अब पहुंचा देंगे शमशान। तो हम केवल उस दर्पण से चेहरे को न सुधारे, अपने आत्मा से सुधारे। अपने आप को निहारते रहो, अपनी कमियों को सुधारते रहो। जो अपनी कमियों को सुधार लेता है भाइयों, वो निहाल हो जाता है, खुशहाल हो जाता है और माला माल हो जाता है। और आशा करता हूं आज का दिन ये इस प्रकार का एक गौरवशाली दिन है कि आप लोगों के लिए, मेरे लिए विशेष तौर से ये जो बना है ऑडिटोरियम, इसका नाम क्या है जानते हैं? भिक्षु ऑडिटोरियम। मैंने कहा ये सफल हो गया, इसमें भिक्षु भिक्षु बौद्ध भिक्षु कितने हो बैठे हैं, तो भिक्षु ऑडिटोरियम वास्तव में भिक्षु ऑडिटोरियम। जैसा कहने एज योर नेम एज योर वर्क, जैसा तुम्हारा नाम वैसा तुम्हारा, तो ये वास्तव में भिक्षु ऑडिटोरियम। आज इसमें कई कार्यक्रम होते रहते हैं, पर आज ये जैन और बौद्ध दोनों भिक्षु कहलाते हैं। साधु हमारे प्रथम आचार्य का नाम भिक्षु स्वामी था, इसलिए उनके नाम से ये किया गया है भिक्षु ऑडिटोरियम। हमारे पहले भिक्षु स्वामी, दूसरे भारीमाल जी, तीसरे रायचंद जी, चौथे जीतमल जी, पांचवे मगराज जी, छठे माणकलाल जी, सातवें डालचंद जी, आठवें कालूराम जी और नौवें हुए गुरुदेव तुलसी, जो यहाँ पर चतुर्मास करके गए हैं इसी में भाइयों इस अध्यात्म साधना के लिए। उसके बाद दसवें कर गए आचार्य महाप्रज्ञ जी, उसके बाद ग्यारहवें महाश्रवण जी। मुझे गौरव है ये साधना स्थल, इससे सबको मिलता है बल, समस्या का हल, सारे काम सफल। मेरा भी नाम मुनि कमल, समझे? अब बिहार कर जाएंगे कल, कल बिहार करना है हमें। और मैं चाहता हूं आप लोगों को इस प्रकार से एक टॉनिक मिले। मुझे तो कहा था कि दो ढाई मिनट बोलना है, पर मैंने देखा कोई आया नहीं इशारा करने, मैं ऊपर से इशारा किया बोले कोई, तो मैं इसलिए कुछ अधिक बोल गया हूं। और मैं चाहता हूं कि आपने मेरी बात को जो शांति सुना है, यह भी एक धर्म का परिचय दिया, यह भी एक धर्म का, नहीं तो आज के लोग
एक दूसरे की बात सुनने को तैयार नहीं, अपनी बात सुना जाते हैं और बाद में चले जाते हैं, बस फोटो खिंचा जाते हैं। पर मुझे लगा कि आज वास्तव में आप लोगों ने जो भगवान बुद्ध की करुणा और भगवान महावीर की अहिंसा उनका तुलनात्मक चिंतन आपने सुनने का प्रयास किया, तो ये आपका प्रयास हर तरह से आपके जीवन में बिखेरे आपकी सुवास, आपके जीवन में अधिक से अधिक बड़े मिठास। हाँ, वास्तव में हमें बुद्ध की करुणा सुनाए, करुणाशील बन जाओ ताकि आपका तन भी अच्छा रहेगा, मन भी अच्छा रहेगा, आपका चिंतन भी अच्छा रहेगा, आपका भाइयों परिवार भी अच्छा रहेगा और आपका व्यापार भी अच्छा रहेगा, जहां जाओगे सत्कार भी अच्छा रहेगा। जो क्रूर बन जाता है न वो अपने परिवार को संभाल सकता न अपने व्यापार को संभाल सकता। हमें करुणा की आवश्यकता है, अहिंसा की आवश्यकता है। मैं आशा करता हूं आप लोगों ने जिस श्रद्धा और भक्ति के साथ आज ये कार्यक्रम किया है, मैंने थोड़ी सी प्रेरणा दी है, मेरी प्रेरणा अच्छी लगे तो कम से कम अनर्थ हिंसा से बचने का प्रयास करें। अर्थ हिंसा करनी पड़ती है, अनर्थ हिंसा से बचा जा सकता है। अर्थ हिंसा का मतलब भाइयों, हिंसा के बिना तो भोजन बनता नहीं है, चाहे वो पृथ्वी का एक ही हो, वनस्पति का एक ही हो, अब काय की हो, तेजस काय की हो, पर कम से कम अनर्थ मत करो। दो फुलके की भूख है, तीन को लेकर के जूठा मत गिराओ, ताकि कमाने वाले को दिक्कत नहीं, सामान जुटाने वाले को दिक्कत नहीं, भोजन पकाने वाले को दिक्कत नहीं, प्लेट उठाने वाले को दिक्कत नहीं, उसको गिराने वाले को दिक्कत नहीं। आपका जीवन ऐसा बने, ये महावीर का दर्शन है कि तुम्हारा जीवन अहिंसा में हो, संयम में हो। आज जूठी रोटी खाने को कोई तैयार नहीं है, क्या कोई तैयार, सब गिराई जाती है, ये अनर्थ हिंसा होती है। जूठे पानी को पीने कोई तैयार नहीं है, ये सब गिराया जाता है। मैं चाहता हूं कि आप लोग जितना हो सके अपने जीवन में संयम को स्थान दें। संयम जीवन में साधना का एक सुंदर रास्ता है, संयम के द्वारा ही साधना की परिपुष्टि होती है। जो संयम नहीं रखता वो जीवन में साधना नहीं कर पाता। संयम बहुत जरूरी है। भगवान महावीर ने तीन बिंदु दिए, अहिंसा संयमो तवो देवावितं नमन संति जस धम्मे सया। जो व्यक्ति अहिंसा संयम तप में रमन करता है, रमन उसका जीवन बन जाता है चमन, समझे। और भाइयों उसके मिट जाते हैं आवागमन, लोग करते हैं उसको नमन। मैं चाहता हूं आप अहिंसा संयम तप से परिपूर्ण बने और एक एक व्यक्ति शक्तिवान हो, भक्तिवान हो, उसके हर सपने साकार हो, ये मेरा उनको आशीर्वाद है। और वो सपने कभी हिंसा से साकार नहीं होंगे, वो सपने अहिंसा से होंगे, वो सपने असंयम से कभी नहीं होंगे, वो सपने संयम से होंगे, वो सपने भोग से कभी साकार होने वाले नहीं, त्याग से होंगे। मैं आज के दिन उस भगवान राम को भी याद करता हूँ, राम जन्मभूमि का कार्यक्रम चल रहा है, तो आप देखो राम का नाम इसका इतना क्यों हुआ कि राम ने भी त्याग किया, किसका, राज तिलक का, समझे ना। शाम को तो दशरथ जी ने बुलाया था किसके लिए, राज तिलक, और सुबह किस लिए बुलाया, वनवास, तब भी नहीं कहा पापा मत करो बकवास, ध्यान रखना, ये बना दिया इतिहास। तो मैं चाहता हूं आप लोगों के दिल में भी ये हो कि हम इस भारत भूमि पर राम भी हुए, बुद्ध भी हुए, महावीर भी हुए और नानक भी हुए, समझे ना। इस राम भूमि पर, इस भारत की भूमि पर कितने कितने संत महंत, सूर तुलसी कबीर, कितने कितने हुए जिन्होंने लोगों को एक जीने की कला सिखाई, उसमें भगवान बुद्ध और राम महावीर भी हुए। मैं आशा करता हूं कि आप लोग सभी महापुरुषों की वाणियों को अपने जीवन में आत्मसात करने का प्रयास करें, इसी आशा और विश्वास के साथ। Venerable Bhikkhu Sangh Sen was born on 7 January 1958 in Tenongsang, a remote village in Ladakh region, and later trained himself in Theravada Buddhist tradition under the late renowned Indian Buddhist master Venerable Acharya Buddharakhita. Following his teacher's footsteps, Venerable Bhikkhu Sangh Sen took on the leadership role in establishing Mahabodhi International Meditation Center in Leh, Ladakh. In order to put compassion in action, major activities
activities are carried out by MIMC, which are as follows. Mahabodhi Meditation Program, Mahabodhi Jetvan Monastery, Mahabodhi Miller River Meditation and Trekking Camps, Mahabodhi Educational Programs, Mahabodhi Residential Schools and Mahabodhi Boys and Girls Hostels, Mahabodhi Tennis Ground Grand School, Mahabodhi Bodh Kharpur Grand School, Mahabodhi School and Hostel Project for Blind and Visually Impaired Children, Mahabodhi Nubra Branch, which is to be started soon, Mahabodhi Karuna Charitable Hospital, Mahabodhi Mobile Health Clinic, Mahabodhi Maitri Charity Program, Mahabodhi Home for Aged and Destitute, Mahabodhi Nunnery, Mahabodhi Adult Women Literacy Project, Mahabodhi Environmental Projects, Mahabodhi Interfaith Program, Mahabodhi Youth Way, Mahabodhi Right Livelihood Enterprise and Mahabodhi Eco Resort Camp, a step towards self-reliance and self-sufficiency. And lastly, Mahabodhi Padmalok Girls Hostel, Bangalore. Delivering his welcome address. Tam saranam gacchami, dhammam saranam gacchami, sangham saranam gacchami. May all the Buddhas and Bodhisattvas, Devas and Nagas, saints and sages, may all the divine beings and divine powers from all the directions of the universe may kindly look at us and shower their blessings upon all of us for the success of our coming together in this beautiful Bhikshu auditorium and beautiful city of Delhi. Our most revered Param Pujya Shri Muni Kamal Kumar Ji Maharaj and all the other spiritual luminaries, excellencies from different embassies and all the Sangha members and all distinguished guests present here. I shall be very grateful if you can forgive me for not being able to mention the name of each distinguished person, spiritual master and other distinguished guests present here. If I try to take the name over 30, it will take a long time and time is always constant. And Mahabodhi has always a blame for organizing a long program, but I am not sure whether I will be excused today for not having a long program. So please, please, please forgive me. We are very, very fortunate to have the blessings and gracious presence of so many distinguished personalities. And first of all, I want to express my profound gratitude to Param Pujya Shri Muni Kamal Kumar Ji Maharaj for his gracious presence, not only his gracious presence, but the beautiful, heart-touching, heart-transforming motivational Dhamma Deshana just he delivers. So after listening to him, I don't like to take much time. I think the spiritual food, you already have got enough. But I will do these formalities to welcoming you. As you have already heard from our previous speakers, that the Mahabodhi International Meditation Center and the Mahakaruna Foundation, Delhi, have initiated yet another campaign or movement, that's Mahakaruna, the Great Compassion in Action programs, several years back. And we have been organizing these programs in different parts of India and abroad to create awareness, the importance of compassion in our life, in the individual life, in the family, in the society, in the nations, and finally in the whole world. We have so many programs
so many programs, so many developmental activities are going on. So many conference, seminar, workshops, and this and that, how to improve the quality of Coca-Cola and Pepsi-Cola, how to improve our automobile cars, aeroplanes, and all these electronic gadgets and all these things. You already have a fantastic smartphone, 3G, 4G, 5G. They are not satisfied with 4, 5G. They are now trying to have 6G, 7G, but no Guruji. So all these G's will be useless without Gurujis. So Ma Karuna is an effort along with all forms of development, developmental activities, material, economical, physical, science and technology. We should also develop equally even more the compassion, universal compassion, not Buddhist compassion, not Indian compassion, not Eastern compassion, universal compassion, inclusive compassion, unconditional compassion. Why we have started this new initiative, a campaign of spreading compassion in action? It is a result of the research for last 30, 40 years. Last more than 34 years, we have been doing kind of research, contemplating, discussing the importance of compassion. More and more we think on the subject, more and more it becomes clear that the universal compassion, Ma Karuna, is one of the biggest answers to numerous questions, one of the biggest antidote to the ills of the 21st centuries. So we believe, not believe, it is very clear from understanding, from experience, if every human being develops even little bit of pure compassion, unconditional compassion, then the world would be different. If we have the compassion, such a kind of cruel, inhuman, brutal, killing war cannot happen in this world. Such a violence against the Mother Earth, against the environment, against the animals, against among human beings, against each other, cannot happen. What are happening today, say climate change, global warming, or environmental degradations, war, violence, is a direct result of the lack of compassion, declining the quality of compassion in human hearts. People think that these weapons, the more powerful weapons of destructions or military or guns and bombs, police and other things can bring peace and security. With this, every country, every body is trying to increase the budget for defense, budget for police, budget for weapons of mass destruction. But the insecurity is increasing more and more. Insecurity or safety, there is no safety. Therefore, I think if we can somehow create awareness among the people, masses, to develop a compassion, universal compassion, I think this that seems to be the only solution. Without taking much time, we have so many great spiritual masters, peace activists, promoter of compassions, you know, so many distinguishers there. They will share their wisdom, so I will not take much time. Just I want to give a few examples of the effect of compassion. I always say, and have seen it, with compassion a doctor can become a medicine Buddha. With compassion a hospital can become a temple of God. Without compassion a doctor can become a dangerous. Without compassion a hospital may become an organ trade center. This is the effect of compassion, right? Another example. There used to be lady doctors in Dharamsala, doctors in Tibetan tradition. There are so many doctors